ये उड़ी ग्राम की पहाड़ियों से वादिय सवात का एक सहरंगेज अंगेज़ नज़ारा है ये तारीख़ी मकाम मैंगोरा से महज साढ़े छः किलोमीटर के फासले पर वाक़ है लगभग एक हज़ार साल पहले यहाँ एक ताकतवर तरीन सल्तनत क़ायम थी और उसका किला और महलात भी क़ायम थे ये बुद्ध मत के आखिरी बादशाह राजा गिरा की सल्तनत थी राजा गिरा की फ़ौज को महमूद गजनबी की फ़ौजों ने शिकस्त से दो चार किया और इस इलाके से हमेशा हमेशा के लिए बेदखल किया पहाड़ के दामन तक पहुंचने के लिए एक सड़क बनाई गई है सड़क के अख्ताम पर कुछ तमीराती काम जारी था उड़ीग्राम क़िले के बुलंद तरीन मकाम पहुंचने के लिए बेहतरीन सीढ़ियां बनाई गई थी जो वक्त के साथ खस्तगी का शिकार हैं। हम इन्हीं रास्तों पर सफ़र करते हुए आगे बढ़ते रहे इस सफ़र में हमारे रहनुमाए सवाद के नौजवान दानश्वर महक प्रोफेसर एहसानल खान जो ख़ुद भी सवाद की तारीख़ के मुमताज़ माहिर हैं ये सारे एक तक दुनिया की नज़रों से ओझल रहे इन आसार की दरियाफ़त का सेहरा अतालवी माह की एक टीम के सर है जो उन्नीस सौ पचासी उन्नीस सौ निन्यानवे के दरमियान इस इलाक़े में काम करती रही माह्रन की इस टीम ने ओडीग्राम पहाड़ की ढलान पर एक तारीख़ी मस्जिद के आसार भी दरियाफ्त किए और ये मस्जिद शुमाली पाकिस्तान में क़ायम होने वाली पहली मस्जिद थी इस मस्जिद को अजीम पाते सुल्तान महमूद खजनवी ने एक हज़ार अड़तालीस और उनचासन ईस्वी में तामीर कराया था हम पत्थरों के जीने पर सफ़र करते हुए आगे बढ़ते रहे ये जीने कहीं तो बेहतर हालत में थे और कहीं यकसर ग़ायब मस्जिद के मुकाम पर महकमा आसर कदीमा खैबर पखतनख्वा की जानिब से एक बोर्ड भी आवेज़ा किया गया था मस्जिद के दाखिली दरवाज़े को इन दिनों एक आहिनी जंगला लगाकर बंद किया गया है मस्जिद के अंदरूनी हिस्सों में कई हिदायत नामे आवेज़ा हैं जिन पर लिखा गया है कि मस्जिद की दीवारों पर चलना मना है लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पर सयाहों को मस्जिद की दीवारों पर चलने से रोकने के लिए महकमा आसार क़दीमा का कोई एहलकार मौजूद नहीं था मस्जिद की तमीर में स्याही माइल और कथाई रंग के मुख्तलिफ पत्थरों का इस्तेमाल किया गया था जिन्हें इंतहाई महारत से जोड़ा गया था मस्जिद की दीवारें इंतहाई मज़बूत तामीर की गई थी कई मकाम पर ये दीवारें आठ हाँ आठ फिट बुलंद भी नज़र आती हैं मस्जिद के अंदर एक बड़े हाल के साथ साथ तीन छोटे कमरे भी तामीर किए गए हैं जिन्हें रिहाइश के लिए इस्तेमाल किया जाता था इन दिनों मस्जिद में नमाज़ की अदायगी के लिए एक वज़ू खाना भी तामीर किया गया है पुराने ज़माने में वज़ू के लिए मस्जिद के इन दरमियान एक बड़ा तालाब बनाया गया था और इंतहाई बुलंदी पर होने के बावजूद इस तालाब को फुज़ू के लिए पानी फराम किया जाता था मस्जिद की फरशबंदी के लिए मज़बूत पत्थरों का इस्तेमाल किया गया था कबले के तयन के लिए मस्जिद में एक मेहराब भी बनाई गई थी जो आज भी बेहतर हालत में मौजूद है मस्जिद के पिछले हिस्से में बुद्ध मत की आखिरी इबादत गाह के आसार आज भी कायम हैं सुल्तान महमूद गजनवी ने फातह होने के बावजूद भी बुद्ध मत की इस इबादत गाह को कायम दायम रखा जो उनकी मजहबी रवादारी का मुँह बोलता सबूत है माहरीन के मुताबिक बुद्ध मत की इस इबादत गाह में जर्स व तालीम के लिए चीन और तिब्बत के ज़ायरीन भी आया करते थे बुद्ध मत की तिब्बती जमात में वादिय सवाल की इनबादगाहों को अहम तरीन दर्जा हासिल है मुनासिब तवज्जो न देने और मौसमियाती तगरत के सबब बाज मकामात पर इन आसार को नुकसान पहुँच रहा है जबकि कई मकाम पर इसकी दीवारें अब भी बेहतर हालत में दिखाई दे रही हैं खंडरात की दरियाफ़त के बाद माहरी के लिए सबसे हरत अंगेज़ बात मस्जिद की दीवारों की इंतहाई बुलंदी थी ये दीवारें 30 फीट बुलंदी तक तमीर की गई थी इस मुकाम पर एक कब्रस्तान तलबा के लिए मखसूस कमरे वज़ु के लिए एक बड़ा हौज़ तामीर किया गया था जबकि दीवारों पर बुद्ध इस्टोपा के आसार अब भी मौजूद हैं मस्जिद को मुस्तिल अंदाज में तामीर किया गया था जिसकी पैमाइश एक तरफ से 28 मीटर और दूसरी जानब से 21 मीटर है इमारत लकड़ी के सुतनों पर तमीर की गई थी जिनकी मजमू तादाद तेरा नज़र आती हैं और उनकी बुनियादें अब भी मौजूद हैं मस्जिद के बैरूनी हिस्से में तीन मीनार भी तामीर किए गए थे जिनकी हालत अब मखदूश है वादी सवाद के उड़ी ग्राम पहाड़ पर क़ायम शुमाली पाकिस्तान की इस पहली मस्जिद को और इसके वर्षों को बचाने की इंतहाई ज़रूरत है मैं हूं साबिर फयाज़ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल तारीख़ का नया सफ़र